सैनिकों ने कुत्ते की गर्दन में बम बांध दिया और खाना एक टैंक के अंदर रख दिया। कुत्ता सोचता रहा कि उसका मालिक उसके साथ खेल रहा है, इसलिए वह हर बार खुशी खुशी टैंक की तरफ दौड़ जाता था। उसे यह बिल्कुल नहीं पता था कि उसका मालिक उसे मरने के लिए भेज रहा है। अगर उसे सच पता भी चल जाता तो भी शायद वह बिना रुके आगे बढ़ जाता। धमाके से पहले वह लड़का किसी तरह बच गया, लेकिन गिरने से उसकी टांग टूट गई। अब वह हिल भी नहीं पा रहा था। लड़के ने ज्यादा कोशिश नहीं की। उसे लगा कि वह यहाँ ठंड में मर जाएगा। वह चुपचाप बर्फ पर लेट गया। तभी एक लैब्राडोर कुत्ता वहाँ दौड़ता हुआ आया। उसने आसपास घूम रहे चूहों को भगा दिया। फिर वह लड़के का चेहरा चाटने लगा ताकि वह जागा रहे। वह अपने शरीर से उसे गर्मी देता रहा। अगले दिन कुछ सैनिक वहाँ से गुजरे और उन्होंने उस लड़के को बचाया।